अस्सलाम वालेकुम सब दोस्तों को खामोश ऑफिशियल में खुशामदीद। मेरे भाई बहनों, अभी मौसम सरमा का मौसम आ रहा है। ज़्यादातर आदमी लोग जो है ना वो दवाई के इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं, क्योंकि फ्लू, ये नज़ला ज़ुकाम, बुखार, सर दर्द, इसके लिए ज़्यादा दवाई खाती है। तो इन दवाइयों की जगह पे हम सब लोगों को चाहिए कि हम लोग होम रेमेडीज़ इसका ज़्यादा इस्तेमाल करें। अभी मैं एक नुस्खा लेने जा रहा हूँ आप सब लोगों के सामने, आप लोगों को बता रहा हूँ कि इसको कैसा बनाना है और कैसा पीने का। नुस्खा तैयार करने के लिए हम लोगों को 3 चीज़ की ज़रूरत होती है। एक चीज़, हम लोगों के साथ छोटा बाउल चाहिए, उसमें हम लोग पानी डाल के इसको बॉयल करना है, मतलब उबालना है। फिर इसके साथ हम लोगों को हनी चाहिए। हनी हम लोगों को इसमें तकरीबन 1 टेबलस्पून ऐड करना है। उसके साथ हम लोगों को अदरक चाहिए। अदरक को छोटा छोटा पीस कट करके वो उबाले हुए पानी में डालना है, उसके साथ इसको उबालना है। और इसके साथ हम लोगों को लेमन का एक टुकड़ा लेना चाहिए, जिसे हम जूस निकाल के साइड पे रखना है। अभी हम लोगों को क्या करना है, अभी हम लोगों ने जिंजर को छोटा छोटा पीस करके, यानी अदरक को छोटा छोटा पीस करके पानी में डाल दिया है। अभी हम लोग हीटर के ऊपर रखेगा और इसको 10 मिनट तक उबालना चाहिए। अभी पानी बॉयल होना शुरू हो गया। जिंजर के साथ पानी बॉयल हो रहा है। इसको तकरीबन 10 मिनट तक बॉयल करना चाहिए लाजमी। अभी हम लोगों को एक कप लेना चाहिए और इसमें ये लेमन का पानी इसमें चूस के इसमें डालना है। अभी हम लोगों को क्या करना चाहिए, ये बॉयल हुआ पानी वो कप में डालना है जिसमें हम लोगों ने लेमन को डाला था। जिंजर को नहीं डालने का, खाली और ये पानी में जिसमें हम लोगों का ने जिंजर का और लेमू का पानी डाला था, इसमें हम लोगों को 2 स्पून हनी लेना है और इसमें मिक्स करना है। अभी मैंने इसमें हनी डाल लिया है, उसको अच्छे तरीके से हल करना है। अच्छा तरीके से हल होके इसको सोने से पहले शाम को पीना है। सवाब की नीयत पे मैं सब आदमियों को रिक्वेस्ट करता हूँ कि इसको शेयर करें, ताकि किसी आदमी के काम पे आ जाए। और हमारे पेज इसको सब्सक्राइब करें, इसको लाइक करें, फॉलो करें और इसको शेयर करें सवाब की नीयत पे। सब लोगों को वीडियो के देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।